चलो और ले लो अंदर है और अंदर है हाँ बस है बस नीचे हाँ मुश्किल नहीं है नीचे करो केबल हो गया नीचे हाँ सही है जा हाँ आराम से तो हल्का से उठाओ और हल्का कोई करने की जरूरत नहीं ठीक है हाँ सही है अभी बाहर का तरफ सबर है जा रुक जाओ थोड़ा रुक जाओ दे दो गिलास ओके बहुत अच्छा आ गया है मैं थोड़ा सा इधर ना होल्ड रखोगे कल्टी नहीं हो जाए सबर एक वायर है वाला तो गलो ना मेरे पास में वहां पे गलो नहीं लोगे और धीरे और चाचा अच्छा आप ही नीचे करेगा हां नीचे और नीचे आइए हो गया बेल्ट सही चाचा उठाओ हां चाचा सही है उठाओ बस स्लिप नहीं होता है फिर दोनों से ले जा सही है ले जा साध्या करने हैं अब दें अरे एक मिनट होता है निकल दें होता है तुम साध्या नहीं है कांगाड़ी को भर रहा है ओके हाँ तुम आदमी का फोटो नहीं निकालो नहीं आपका काली पा आएगा अरे वाह हो धीरे धीरे हाँ चाचा मैं गैलीला पे बीमट बैठने बोला हाँ ओहो अरे ओके नहीं में ऐसा डालेगा बेल्ट का में ध्यान आएगा बांधने में ओ हम दिया नहीं ना ऐसे रहते हैं